राधे राधे, स्वागत है आपका मेरे इस छोटे से ब्लॉग में। आज मैं आपको अपने छत के छोटे से किचन गार्डन की सैर कराने वाली हूँ। हमारे आसपास प्रकृति ने हमें कितने खूबसूरत उपहार दिए हैं, हरी भरी सब्जियाँ, स्वादिष्ट फल, शुद्ध हवा और जीवन देने वाला पानी। यह छोटा सा गार्डन हमें सिखाता है कि प्रकृति की देखभाल करना कितना ज़रूरी है। जब हम अपने हाथों से पौधों लगाते हैं और उन्हें पानी देते हैं तो उन्हें बढ़ते हुए देखना बहुत खुशी देता है। आज के समय में जब प्रदूषण बढ़ रहा है, ऐसे छोटे छोटे किचन गार्डन हमारे घर को हरा भरा बनाने के साथ साथ हमें प्रकृति के करीब भी